हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है डब्बा गुल टॉय में। आज हम आपके लिए लेकर आए हाई स्पीड आरसी बाइक। दोस्तों बहुत ही कमाल की, बहुत ही सुपर फास्ट बाइक है। इसकी हम अनबॉक्सिंग और टेस्टिंग करने वाले हैं। और अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं तो लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में जो है मिल जाएगा, बाय कर सकते हैं इजिली। और दोस्तों ये डब्बा जो है थोड़ा खुला हुआ आया हुआ है, तो इसको हम अनबॉक्स कर लेते हैं, क्योंकि जो है थोड़ा डिलीवरी में जो है बॉक्स की हालत ठीक नहीं है। और दोस्तों यहाँ पे ऑन ऑफ का बटन दिया हुआ है, तो इसको हमने ऑन कर दिया है। और इसी तरीके से आपको ये रिमोट कंट्रोल है, इसको भी देख सकते हैं, यहाँ पे ऑन ऑफ दिया हुआ है, ऑन कर देते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा दूँ, ये देखिए, इससे नीचे करेंगे तो इसके आगे को भागेगा, ऊपर की साइड करेंगे तो पीछे की साइड भागेगा। और देखिए लाइट भी जल रही है इसमें, क्या मस्त लग रहा है। और ये दोस्तों देखिए लेफ्ट राइट के लिए होता है, अगर हम आगे करेंगे तो लेफ्ट राइट, तो लेफ्ट राइट के लिए होता है। तो चलिए इसको टेस्ट करते हैं, चला के देखते हैं। तो दोस्तों बहुत ही ज़्यादा फास्ट है ये, इसको बाहर चलाने में ज़्यादा बढ़िया रहेगा, घर में तो इतना जगह नहीं होता है कि चला पाए आदमी। दोस्तों इस बाइक को चलाने के लिए तो काफ़ी खुली जगह चाहिए, और ऊपर से जब चलाएंगे तो आपको चलाते टाइम एक बंदे की जरूरत पड़ेगी कि आप इसको ऐसे स्टैंड कर पाएँ। ऐसे स्टैंड करने के बाद आपको ये जो रिमोट है इससे इसको दबाना होगा। इसको जैसे ही दबाएंगे तो ये सीधा भागेगा, और फिर दबा के रखना होगा, लेफ्ट राइट जब भी कर पाएंगे, क्योंकि इसको जो है चलाना एकदम खुले रोड पर ही पड़ेगा। घर में अगर आप चलाएंगे तो ये टक्कर खा के जो है नहीं चल पाएगा। तो इसके लिए काफ़ी ज़्यादा स्पेस चाहिए चलाने के लिए, या आप जो है बाहर एरिया में चलाएं तभी ये बढ़िया चलेगा, इनसाइड में इतना बढ़िया नहीं चलेगा। तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ। हमारे चैनल पर डेली वीडियोस आती रहती हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें। बाय बाय।